ओहो मैडम, क्या बात है। आप जिससे शादी किए हो उसे क्या स्पीड में चलाना नहीं आते? क्या बोला तूने? इसके लिए तो मर्द एक जन ही है, जॉनी सेन। मैडम क्या जॉनी सेन के बुला दूं? अरे अरे रुक जाओ मैडम, मर्द जाने के शौक अभी निकल जाएगी, अभी बुलाता हूँ। अरे जॉनी भाई तू जल्दी आ जा। May I come in?